अस्सलाम वालेकुम। ये आज हम ट्रक का रियर डिफरेंशियल जो है वो असम्बल करेंगे। उसके लिए हम यहाँ पे आज इकट्ठे हुए हैं, तो आपको बताएंगे कि ये रियर हिस्सा उर्दू में से कहा जाता है रियर हिस्सा, रियर डिफरेंशियल, इसे असम्बल करेंगे। इसका ये है स्टारी सेट है, बैरिंग्स हैं, और ये मिस्त्री साहब के हाथ में ये जो है ये पिनियन है और पिनियन का बैरिंग है। तो ये आप देखेंगे, ये जो है जी पिनियन है, और इसका ये क्या साइज़ है, ये 641 का 639 641 641, और ये बैरिंग है इसका। तो ये छोटी हंडी है और इसका बैरिंग की ये जो है फिटिंग हो रही है, बैरिंग चढ़ा रहे हैं इस पे। ये बैरिंग चढ़ाया जा रहा है जी, क्राउन व्हील पे टूट गया है। वन पीस इनर बैरिंग का डैमेज हो गया जी, ये यहाँ से फिटिंग के दौरान। ये वार्शल सेट है फिटिंग के लिए, एडजस्टिंग के लिए, और ये स्टारी सेट है, और ये क्रॉस है स्मॉल गियर का। ये अब इसकी फिटिंग होने जा रही है। क्राउन व्हील 6/41, क्राउन पिनियन, क्राउन व्हील। ये इसका एडजस्टर सेट है। मेन असम्बली से असम्बल करने जा रहे हैं जी। और ऊपर पे बाल्टी स्मॉल डिफरेंशियल गियर्स, छोटी स्टारी सेट है इसका, इसकी फिटिंग की गई है, और ये उस पे मेन है।
ये इसका सेंटर टैमक है। चलो इन रखे रखे सीधा। हाँ ये सेंट्रल टाइमिंग 1 लिखा हुआ है। 1 के साथ ये जी शो हो रहा। ये बैठेगा यहाँ पे, और यहाँ भी इसका ये लाइट नहीं है इतनी, लेकिन मैं क्लियर करता हूँ। ये अपनी जगह पे आके बैठ गया। हाँ ये देखें जी टाइमिंग वाला हिस्सा 1 और 2, जहाँ पे इन्हें मिलाया जाता है, इनकी टाइमिंग सेट की जाती है कि ये कहाँ पे इसकी मेन फिटिंग होती है। ये बोल्ट लगा कर इसे असम्बल किया जा रहा, और हम जा रहे हैं फाइनल पोजीशन की तरफ। बोल्ट टाइट किए जा रहे हैं। अल्लाह दा फजल। करीम बोल रहे करीम जी वर्कशॉप जा। हाँ जी मैं नहीं लगे कम करन फारक नहीं। हाँ जी। अच्छा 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 चलो मुकम्मल करो ना, मैं तुहानू मिलना। ये मुकम्मल करो ना, मैं तुहानू मिल लेना। तकरीबन 2 घंटे लग जाएंगे। 2 घंटे लग जाएंगे। हाँ जी जल्दी कोशिश करना। अच्छा चलो ठीक है ना, 2 घंटे तक मैं कोशिश करना पाए। जी ठीक है। ठीक है ठीक। ये सर मुकम्मल हो चुका। मुकम्मल हो जाए। ये है पिनियन प्लेट। ये पिनियन प्लेट चढ़ाई गई है। वार्शल्स पिनियन की, पिनियन का बेरिंग,
कंप्लेन कंप्लीट हो रहा है फिर मोटी क्या दिया सामने दीवार में सामने कंप्लेन लूज़ है और ये इसके मुताबिक नहीं है। जहाँ पे इसे बैठना चाहिए वहाँ पे ये गुंजाइश छोड़ रही है। दुआ करा करो सर, तुम सुनाओ। साजिया वर्कशॉप जाओ। कंप्लेन नॉट। हाँ जी नहीं वर्कशॉप जा गए कोई वक्त तो कोई शय नहीं कोई। हाँ जी चलो जाओ अभी तो मैं पहुँच जाऊँगा जी ठीक है। छाड़ बीच में खाया करो, कट भी कट लिया करो, फिर लैंड करने वाला फिर दे देंगे। ये पिनियन सेट हो गया कंप्लीट तकरीबन। पिनियन जैन उल्टा कर दाग लाने हैं। बिचू बिचू एक मिनट करो है ना ये क्या चीज है इसमें पूरा मारा है अंदर मारना है ये चीज मुकम्मल दसो फिर ऊपर मारो ऊपर मारो पता लगा भाई वाकई चीज वही है अंदर ऊपर